इतनी मोहब्बत कर बैठे थे हम आपसे कि अब मोहब्बत को ही मोहब्बत से खफा कर दिया था। न जाने क्यों इतने मशगूल हो गए थे हम आपके ख्वाबों में कि अपनी रूह को आपकी रूह के लिए फना कर दिया था। मैं खानों में बैठे शराबों को कलम की सिहाई जैसे कुछ इस तरह रगों में पिरो लिया था कि दिल के हर कागजात पे सिर्फ आपके इश्क की दास्तान लिखी हुई थी। महताब कहीं या आफ्ताब हर रोशनी में आपके नूर का रास्ता ढूंढ लिया करते थे। न जाने क्यों इतनी मोहब्बत कर बैठे थे हम आपसे कि अब मोहब्बत को ही मोहब्बत से खफा कर दिया था। आप हर शाम दफ्तर से थके हारे घर आते और हम आपके इंतजार में अपनी बालियां, चूड़ियां और बिंदियां सजाते। पानी देते समय उसी पानी में अपने चांद को यूं निहारते, आखिर वो अब हमारा था। बड़े प्यार से उनके लिए खाना बनाते। शादी से पहले कभी पानी तक ना उबाला था, पर माँ ने बोला था कि पति के दिल का रास्ता उसके पेट से के गुजरता है, तो आखिर हम उन रास्तों पर कैसे ना गुजरते। इतनी मोहब्बत तो कभी खुद से भी ना की थी जितनी मोहब्बत उनसे कर बैठे थे कि अब मोहब्बत को ही मोहब्बत से खफा कर दिया था। पासबान थे वो हमारे दिल के, ताबीर क्या करते थे हम उनकी, पर अचानक उस चांद को ग्रहण लग गया, ढल गया वो सूरज, बस अंधेरी रात का वो डर रह गया। अब उनके आने पे ये दिल खुशी से झूमता नहीं, बल्कि अंधेरे कोने बिस्तर के नीचे कहीं छुप जाता था। डर जाती थी ये रूह और शरीर थरथरा जाता था। हर रात कहर जो बरसाते थे वो हम पे, मेरे बदन को वो छूते तो थे पर सिर्फ अपनी बदन की भूख मिटाने के लिए। मेरे बालों के साथ वो खेलते तो थे पर सिर्फ मेरे चेहरे को नोचने के लिए। ये सब तो अखबारों में पढ़ा था, अजनबी अनजाने क्या करते थे, पर ये तो हमारे हमनवा थे, ये ऐसा कैसे कर सकते थे। बिस्तर पे चूड़ियां हमारी बिखरी रहती थी हर रात और रूह हमारी घुटती थी हर शाम। शरीर पर, आंखों पर निशानों की जगह थी, वो प्यार का अंजाम नहीं हैवानियत की दास्तां थी। पूछा हमने माँ को कि ये नहीं होता है प्यार, और अगर ऐसा ही होता है ये प्यार तो हमें नहीं चाहिए ऐसा प्यार, ले चलिए हमें यहाँ से, खून अब बंद होता ही नहीं वहां से, और वो हैवान वहां से हर रात गुजरता है। और पता है माँ, उस खून का रंग इन सिंदूर से भी ज़्यादा लाल है, और हर रात मेरे जिस्म के साथ वो हर उस वादे को करता जार जार है। बहुत बहुत दर्द होता है माँ, बहुत दर्द, नहीं सह सकते हम इतना दर्द, ले चलिए हमें यहाँ से। पर पता है माँ क्या बोली, माँ बोली तुम औरत चाहते हो, तुम्हें तो ये सहना ही है, वो तुम्हारा पति है, तुम्हें तो उसके साथ रहना ही है। टूट गया बाबुल से हमारा हर नाता, विदा करते समय जहर का एक घूटी तो पिला दिया होता, कम से कम इस दलदल में हर रोज़ मरना तो नहीं पड़ता। सोच लिया था हमने कि बस अब नहीं, ये हमारी ज़िंदगी उसकी जायदाद नहीं, ये हमारी सांसें उसकी शराब का ठेका नहीं, और ये हमारा शरीर है उसका, इन पे कोई हक नहीं। गैस का सिलेंडर भरा रखा था, बस माचिस की तीली को आग देनी थी। जलते उस आग में रूह हमारी न चीखी, न चिल्लाई, न तड़पी, न रोई, बस जश्न मनाया उस आज़ादी का। जिस अग्नि ने हमें बांधा था उस बंधन में, आज उसी अग्नि ने हमें आज़ाद कर दिया। बस जाते जाते एक सवाल खुद से फिर पूछ लिया कि आखिर इतनी मोहब्बत क्यों कर बैठे थे हम उनसे कि मोहब्बत को ही मोहब्बत से खफा कर दिया था। थैंक यू सो मच।